नमस्कार, स्वागत आम ओडिया घर एक नीतिदिनिया खाइबा। ओडिया घर विभिन्न प्रकार शाग सब होता है। आपण मैं तो विभिन्न प्रकार शाग करेंगे केवे आलु शाग कर आज मुझे आलु शाग या देखेबी। ये देखो पुराणा आलु जो गजा होता है लगे कि आलु गच हो गत वर्ष आम बाड़ी जो आलु बाहर से कंचा बिलाती बैगण और मूला देखी करके देखे थी एवं तो आलु बाहरी तेणु ये आलु शागर आज मुझे राई बेसर पतुआ आपण मैंने जहाँ भी कहीपारे करके देखेबी। जदि ओडिशार विभिन्न अंचल आलु चाष कर किंतु किसी अंचल आलु शाग को खाई था कि अंचल आलु शाग को खाई न था तेज चलतु ये बेसर व पतुआ करने प्रथम किसी आलु शाग को तोली नहीं जी। आलु गछर अग व कौलिया पत्र गुड़ी को तोली नेला परे भल भाव बाछी नबा तापरे ताकु धोई नबा। धोई देला परे इडी देखंदु मु याकु पूरा चुन चुन करके काटि नहीं जी। एहा छोडा सागर दबापाई गोटे टमाटो एवं आलु को छोट छोट करके काटि नहीं जी। आपण माने चाहिले आलु बदल बैगण मध्य दे पारिबे। तापरे गोटे जगह तेल गरम कर नबा। तेल टिके गरम हो गला सुखिला लंका किसी पंचफुटन आपण मैंने चाहिए ये छोट प्याज को काटिकपरेंगे। तापर कटाई आलु एवं टमाटो को देदेब एवं याकु किसी समय पर भाजी नबा। चूली आंच को मीडियम रु हाई फ्लेम रखिकी यही भाव में किसी समय पर आलु गुड़ी भाजी नबा। किसी समय भाजला जिते हालाका रंग ए बदली सेते बेलू आम नहीं जिनस को देखिक एमती शाग को देखिकी ए लुण और हलदी को देदे भल भाव मिसे किसी समय पर भाजी नवा। आलु टी भाजी ही आसे एवं आम ए सोरस बटा देद। साधारणतः आम जमी बेसर बाटि था ठीक से ही आलु जीरा लंका चाहिए रसुण को देखिए बाटिदेवे। सब जिनस को भल भाव मिसेद शेषे आम जो चूना चूना काटिक रखी शाग को भल भाव मिसेद। जेहेतु यहाँ पूरा कौलिया शागर व्यवहार होबा को जमा भी बेस समय लगे से आम आलु को पूरा भल भाव भाजी नहींचे। शाग को यह भाव में मिसी नाला एल्प पा बाहर तेणु मुझे पा दौनी कि घोड़ौनी ए देखते कमी पा बाहर जेहेतु पूरा कौलिया शाग को आम नहींचुक पा सुखा समय शाग पूरा भल भाव सिंच देखु कि समय बसला आम शाग पूरा भल भाव में हो पूर्वर आपण मानक बड़ी भाजिकी देखे नी ये शेष मैंने किसी बड़ी को भाजिकी या गुंड करके देदेवे। तापर सब जिनस को पूरा भल भाव मिसे नाला चूली को बंद करदे। ये देखो बर्तमान आम आलु शागर तैयारी पतुआ राई बा बेसर या जेहेतु ये समय आलु शाग सोरस शाग एवं विभिन्न प्रकार शाग सब मिलूँ आपण मैंने ये भाई थे करके देखु आपण मानक निश्चित भाव भल लगे।